दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि ज़्यादा खांसी की गोलियां जैसे कि विक्स वगैरह खाने से गले को 3 तरीके से नुकसान होता है। नंबर 1, इन गोलियों में मौजूद मेंथॉल गले को सुखा देता है। नंबर 2, इन गोलियों में मौजूद शुगर गले में बैक्टीरिया को बढ़ा देते हैं। और नंबर 3, इन गोलियों का लगातार इस्तेमाल गले की असली बीमारी को छुपा सकता है। हेलो एवरीवन, मैं हूं डॉक्टर जावेद और आप मेरी चैनल डॉक्टर जे को देख रहे थे।